राजस्थान RSMSSB एनिमल अटेंडेंट रिक्रूटमेंट 2024 अप्लाई ऑनलाइन फॉर 5,934 पोस्ट। इम्पोर्टेंट डेट्स, एप्लीकेशन बिगिन 19 जनवरी 2024, लास्ट डेट फॉर अप्लाई ऑनलाइन 17 फरवरी 2024, पे एग्जाम फी लास्ट डेट 17 फरवरी 2024, एप्लीकेशन फी जनरल बटा OBC 600, OBC NCL 400, SC बटा सेंट 400, करेक्शन चार्ज 300। RSMSSB एनिमल अटेंडेंट नोटिफिकेशन 2023, एज लिमिट एज ऑन 1 जनवरी 2025, मिनिमम एज 18 years, मैक्सिमम एज 40 years, एज रिलैक्सेशन एक्स्ट्रा एज पर RSSB एनिमल अटेंडेंट। पशु एग्जाम 2023 रिक्रूटमेंट रूल्स। राजस्थान एनिमल अटेंडेंट रिक्रूटमेंट एग्जाम 2023, वैकेंसी डिटेल्स टोटल 5,934 पोस्ट, पोस्ट नेम एरिया टोटल RSMSSB एनिमल अटेंडेंट एलिजिबिलिटी, एनिमल अटेंडेंट नॉन TSP 5,281 क्लास 10 एट मैट्रिक इन एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड इन इंडिया। नॉलेज ऑफ देवनागरी लिपि राजस्थानी कल्चर। मोर डिटेल्स रीड द नोटिफिकेशन। TSP 653. Interested candidates can read the full RSMSSB Animal Attendant Exam 2023 notification before apply online. Apply online, download notification link, official website, ये सभी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें। लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूले। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।